So good afternoon everyone. Beta, let's continue with the circles chapter. So in our last class, I explained you about the degree measure theorem, right? Degree measure theorem says that the angle subtended by an arc at the center is double the angle subtended by that arc at any remaining point on the circle, right? Then we discussed angle in the same segment are equal. Right? Remember? After that, we discussed that angle in the semicircle is 90 degree. Now, just go through this theorem 10.10. This already we have discussed. ठीक है? इसका मतलब है, let us read theorem 10.10. If a line segment joining two points subtend equal angle at the two other points lying on the same side of the line containing the line segment, the four points lie on the circle. What does it mean? Kehte if a line segment joining two points subtend equal angle at two other points lying on the same side of the line. Jaise figure 10.30 dekho, page number 182 pe. Everyone please see figure 10.30 on page number 182. जो AB लाइन है, जो AB कॉर्ड है, that is making angle ACB and it is also making angle ADB. ये थ्योरम कहती है कि अगर कोई कॉर्ड सामने एक ही तरफ ऑपोजिट साइड पे दो एंगल्स बना रही हैं, तो जो दो एंगल्स बन रहे हैं वो एंगल्स के जो पॉइंट है वो सर्कल पे ही लाई करेंगे, ना सर्कल के अंदर ना सर्कल के बाहर, बस इतना ही है. तो वो अगर इसकी प्रूफ करते तो इमेजिन कर कॉन्ट्राडिक्ट करते, बट यहाँ पर अब हमने इसका प्रूफ नहीं करना, बस ये थ्योरम इतनी कहती, यही कहती है. एंड मोर ओवर दिस इज नॉट यूज इन एनी ऑफ द क्वेश्चन ऑल्सो, राइट? नाउ द इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट इज नेक्स्ट टॉपिक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल. So you will write cyclic quadrilateral heading and underline 10.8 का जो पैराग्राफ है. What is a cyclic quadrilateral? A quadrilateral ABCD is called cyclic if all the four vertices of it lie on a circle. Lie on a circle. See, if it is a circle, if there is a circle and there is a quadrilateral, कैसा मर्जी quadrilateral है, जिसके जो चारों पॉइंट्स हैं, वर्टिसेस हैं, दे लाई ऑन द सर्कल. इफ ऑल द फोर वर्टिसेस ऑफ अ क्वाड्रिलेटरल लाई ऑन द सर्कल, देन द क्वाड्रिलेटरल इज साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल. सो यू विल राइट द डेफिनेशन ऑफ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल इन योर नोटबुक. देन कम्स बेटा थ्योरम 10.11. जैसे जो भी सारी थ्योरम्स है ना, आपने जैसे ऐसे लिखोगे थ्योरम 10.11 और उसकी सारी स्टेटमेंट, ऑल द स्टेटमेंट्स यू हैव टू राइट इन योर फेयर नोटबुक. सो लेट अस डिस्कस व्हाट डज इट सेज. द सम ऑफ ईदर पेयर ऑफ ऑपोजिट एंगल्स ऑफ अ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल इज 180 डिग्री. सपोज इट इज गिवन इन द क्वेश्चन. नाउ सी ए बी सी डी, ऑल द फोर पॉइंट्स लाई ऑन द सर्कल. इट मीन्स ए बी सी डी इज अ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल. Theorem 10.11 says that if ABCD is a cyclic quadrilateral, then the sum of opposite angles is 180 degree. Angle A plus C is 180 degree and angle B plus D is also 180 degree. Okay. Next. Theorem 10.12. If the sum of pair of opposite angles of a quadrilateral is 180 degree, then the quadrilateral is cyclic. इसका converse है, कहते अगर दो angles का sum 180 है, opposite angles का sum, ऐसे figure है, आपने solve किया, आपने ये prove करना है, ठीक, ये quadrilateral कैसा है, cyclic, ठीक है? तो if you prove that the sum of two opposite angles, the quadrilateral whose four points lying on the circle. But you will be proving that if sum of two angles is 180 degree, then we can say that it is cyclic by taking the angles. Fine.
Then come to exercise 10.5. Read the first question and try to solve it. I'll give you 1 minute, then I'll discuss. Exercise 10.5. A, B, C are 3 points on the circle with center O. देखो बच्चे, what is given to you? Angle BOC 30, BOC ये angle 30 given है और आपको ये angle क्या given है? 60. And your question is find angle ADC. Find angle ADC. It is very easy. We have done degree measure theorem. This is the arc ABC. This arc is subtending this angle at the center and it is subtending this angle ADC at the other point on the circle. So by degree measure theorem, we can say that angle AOC is twice of angle ADC. Write down solution by degree measure theorem, we can say that angle AOB is twice of angle ADC. Yes, center pe kya hota hai? Double hota hai angle. Then on the other part of the other point on the circle. What is AOB? 60 plus 30. 90, 2 divide होगा, 2 simple, angle ADC is equal to 45 degree. Noted. Come to the next question, number 2, beta. A chord of the circle is equal to the radius of the circle. Find the angle subtended by the chord at a point on the minor arc and on the major arc. Look here on the board. What is it says? It says a chord of a circle is equal to the radius. Let us say, let us take this A, AB, a chord, this is center. OA is equal to OB, radii of circle. कहते जो chord है, वो radius के equal है. It means OA is equal to OB is equal to AB. तीनों sides equal हैं. अगर तीनों sides equal हैं, तो वी कैन से दैट दिस इज एन इक्विलेटरल ट्रायंगल. ये एंगल बन गया कितना? 60 डिग्री. व्हाट वी हैव टू फाइंड? वी हैव टू फाइंड द एंगल सबटेंडेड बाय दिस कॉर्ड एट द माइनर आर्क एंड द मेजर आर्क. एट द माइनर आर्क एंड एट द मेजर आर्क. माइनर आर्क मतलब ये, हमने ये फाइंड करना है. माइनर आर्क पे एंगल बनता हुआ और ये फाइंड करना है. लेट अस से ए बी, इसको दे दो सी, इसको दे दो. What we have to find? We have to find angle ACB and angle ADC. अब देखिए बेटा, ये 60 है. ये वाली जो कॉर्ड है, मान लो ये वाली आर्क ए बी पॉइंट इज मेकिंग एंगल AOB एट द सेंटर एंड दिस सेम पॉइंट इज मेकिंग एंगल ADB एट द रिमेनिंग पार्ट पॉइंट ऑन द सर्कल. ये डबल है. अगर ये 60 हुआ तो ये कितना हुआ? 30. यस, ये भी मैं आपको लिखवाती हूं. नाउ ए सी बी डी आर द पॉइंट्स ऑन द सर्कल, सो देयरफॉर वी कैन से दैट ए सी बी डी इज अ साइक्लिक कोऑर्डिनेटर. साइक्लिक कोऑर्डिनेटर के ऑपोजिट एंगल्स का सम कितना होता है? 180. ये 30 है तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा? 150. I hope the question is clear to you.
सो इन दिस क्वेश्चन जिसमें एंगल्स फाइंड करने होते हैं उसमें चाहे गिवन टू प्रूव ना लिखो, सीधा प्रूफ से शुरू करेंगे। यहाँ पर हम टू फाइंड, क्योंकि इसमें हमने फिगर भी खुद बनाई है, ठीक है, तो हम यहाँ लिख देंगे टू फाइंड एंगल ए सी बी एंड एंगल ए डी बी। प्रूफ, सिंस ओ ए इज इक्वल टू ओ बी इज इक्वल टू ए बी गिवन, देयरफोर ट्राइंगल AOB is an equilateral triangle. This implies angle AOB is 60 degree. Now, angle AOB is twice of angle ADB by degree measure theorem 60 over 2 एंगल ए डी बी कितना आ गया 30 डिग्री। आई एम गोइंग टू रब द फिगर। आई होप एवरी वन हैज ड्रॉन। इफ एनी वन इज स्टिल ड्रॉइंग द फिगर प्लीज लेट मी नो, रेज योर हैंड। आ गए हो शिवांश आप क्लास में, जरा बात करो मेरे साथ। मैम मैं सबसे पहले आया था। आज ही आया था तू, पहले तो तेरी एब्सेंट लगी हुई है। I was about to call you today. अभी देखा मैंने आपको। नहीं नहीं मैम वो लोडी थी, मैं तो हम काइट उड़ा रहे थे। एक दिन लोडी थी ना बच्चे, उससे पहले तेरी एब्सेंट लगी हुई है। देख ग्रुप में जो अटेंडेंस आई है। नहीं मैम मैंने पहले लगाई थी सच में। लगाई थी मैंने, रोज आपसे बात करनी है। सिंगल डे भी ऐसे नहीं होगा जिस दिन मैंने आपसे बात नहीं की करनी, समझ आ गई। सो यू हैव टू बी इन माई क्लास डेली। ओके ओके मैम। हाँ मैम कल तो ऑफलाइन हो जाएगा ना मंडे से। किसने कहा है? आया कोई नोटिस? हो ही जाएगा नोटिस नहीं। अभी नहीं ऐसे कुछ भी हो ना, ठीक है ना। अभी सर्कुलर आया नहीं है कुछ भी अकॉर्डिंग टू द सिनेरियो एंड वी डोंट थिंक सो। लेट्स होप फॉर गुड। ठीक है ऑफलाइन हो गया तो फिर तो ठीक है, नहीं ऑनलाइन हुआ तो यू हैव टू अटेंड द क्लासेस। और अपनी जो सारी टोली है ना उनको बता देना कि मैम ने पेरेंट्स को बुलाना है स्कूल में, तो बेटर है क्लासेस लगाना शुरू कर दी जो भी तेरे दोस्त हैं। चलिए यहां हो गया। नाउ ए सी बी डी इज अ cyclic quadrilateral. Why it is a cyclic quadrilateral? Because we have seen in our figure all the four points were lying on the circle. This implies angle ADB plus angle ACB is 180 degree. यहाँ reason लिखोगे. Sum of opposite angles of cyclic quadrilateral is 180 degree. So 30 plus angle ACB is 180 degree. Angle ACB is 50 degree. Note कर लो बेटा।
ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री. Figure is given to us. Okay. In this figure, angle PQR is 100 degree, where PQR are the points on the circle with the center O. Find angle OPR. OPR. ये वाला angle बेटा हमें find करना है. Now according to degree measure theorem, see this is the center, this point and this point PR. ये देखो, ये क्या है? Major arc. This major arc is making this angle at the center. This major arc is making this angle at the center. It means this is what? Reflex angle POR. Reflex angle POR is a double of angle PQR. Remember? This is the major arc. This is subtending which angle at the center? Reflex angle by a degree measure theorem. Reflex angle POR is twice of angle subtended on the remaining part of the circle, that is PQR. I hope this step is clear to everyone. अगर ऐसे सर्कल होता पी आर तो हम लिखते एंगल पीओ आर इज ट्वाइस ऑफ एंगल पी क्यू आर. यस, बिकॉज दिस इज द नाउ माइनर आर्क. बट अगर आर्क मेजर होती है तो वो एंगल कौन सा हो जाता, सेंटर पे जो एंगल होता है वो कौन सा होता है? रिफ्लेक्स. राइट, सो रिफ्लेक्स एंगल पीओ आर is equal to twice of 100, that is 200. ये जो एंगल बना है ये कितना आ गया बच्चे? 200. So therefore, what is angle POR? ये रिफ्लेक्स एंगल POR है, तो POR कौन सा हुआ? ये वाला पूरा कितना बनता है? 360. एंगल POR कितना हो जाएगा? 360 माइनस 200, दैट इज 160 डिग्री. ये हमारे पास कितना आ गया? 160. ठीक है, नाउ वी हैव टू फाइंड दिस एंगल. अब हम this is what radius, this is what radius. OP is equal to OR radius. इसको मान लो angle 1, इसको मान लो angle 2. चाहे ना मानो angle, name भी लिख सकते हो. Angle 1 is equal to angle 2. तो this plus 160 is 180. इन दोनों का सम कितना आ जाएगा? 20. ये दोनों equal हैं, तो each angle is equal to 10 degree. ठीक है, अब लिखेंगे हम आगे. ये हो गया. Now, OP is equal to OR, radii of same circle. This implies angle 1 is equal to angle 2. Angles opposite to equal sides are equal. I hope you all are understanding how to find the angles by using the theorems. ठीक है, now in triangle
OPR angle 1 angle some property सीधा मैंने कर दिया 180 minus 160 20 twice of angle 120 angle 1 कितना आ गया 10 so this implies angle OPR is equal to 10 degree so what we did we first applied degree measure theorem के बाद हमने पूरा सर्कल कंप्लीट एंगल वाली प्रॉपर्टी लगाई उसके बाद एंगल सम प्रॉपर्टी देन वी फाउंड द रिक्वायर्ड एंगल नोट डाउन एंड इफ एनीवन हैविंग एनी डाउट काइंडली आस्क ठीक है बेटा नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 4 अगेन द फिगर इज गिवन टू अस In the figure, angle ABC, ये पूरा 69. Yes, Laksh. Sorry, ma'am, वो गलती से हो गया था. मैं back कर रहा हूँ. Sorry. ACB is 31. Find angle BDC. We have to find this angle. Now see, अगर हम ये वाला triangle को देखें. ए बी सी ये पूरा एंगल गिवन है ये पूरा एंगल गिवन है इस ट्राइंगल का बाय एंगल सम प्रॉपर्टी वी कैन फाइंड एंगल बी ए सी 69 प्लस 70 100 180 माइनस 100 ये एंगल आ जाएगा आपके पास 80 अब ये जो बी सी कॉर्ड है दिस इज मेकिंग एंगल बी ए सी एंड ऑल्सो दिस इज मेकिंग एंगल बी डी सी सो एंगल बी डी सी विल बी इक्वल टू ऑल्सो इक्वल टू 80 डिग्री बाय एंगल इन द सेम सेगमेंट This chord is making this angle and this angle on the same segment. So these are equal by the theorem. Angle in the same segments are, angles in the same segment are equal. Very easy. So write down beta proof quickly. In triangle ABC, this is question number 4. Angle A plus angle B plus angle C. अगर ABC ले रहे हैं तो ABC सीधा लिख सकते हैं is equal to 180 degree. Angle A plus 69. Angle A means angle BAC. Now angle BAC is equal to angle BDC which is equal to 80 degree. Why? Because angles in angles of the same segment are equal. Quickly, we will do the fifth question also.
देखिए बेटा, आई विल जस्ट डिस्कस, यू विल सॉल्व इट योर सेल्फ. देखो, बी सी डी आर द फोर पॉइंट्स ऑन द सर्कल. AC and BD intersect at E. Angle BEC is 130. BEC ये 130 given है और ECD ये angle आपको कितना given है? 20. You have to find angle BAC. BAC. अगर ये angle पता चल जाएगा तो ये भी same आएगा angle in the same segment. अब देखो, ये और ये एंगल वन मार्क कर लो, चाहे ना मार्क, एंगल नेम नहीं देने, तो इट इज सीईडी. दिस इज, दिस फॉर्म्स लीनियर पेयर. 180 माइनस 130 ये कितना आ गया? 50. 50 प्लस 20 70. थोड़ा क्लैरिटी नहीं है, ध्यान से देखो. ये लीनियर पेयर, लीनियर पेयर से ये आ गया 50. 50 प्लस 20 70, यहां पर एंगल सम प्रॉपर्टी से ये आ जाएगा 110. 180 माइनस 70 इज 110. सो दिस इज 110. सो दिस विल ऑल्सो बी 110 एंगल इन द सेम सेगमेंट. सो इसी तरह से, सो दिस यू आर गोइंग टू डू योर सेल्फ. आई हैव एक्सप्लेन यू हाउ यू हैव टू सॉल्व. इसी तरह से बेटा, जैसे ये सर्कल्स में बुक में से क्वेश्चन हैं, एंगल्स फाइंड करने वाले जो क्वेश्चन हैं वो किसी भी बुक में से आ सकते हैं. ठीक है, वेयर द डिफरेंट थ्योरम्स आर बींग यूज इन ऑर्डर टू फाइंड द एंगल्स. जो प्रूफ वाले क्वेश्चन है वो ज्यादातर चांसेस होते हैं कि बुक में से आए. ठीक है, आ सकते हैं बाहर से, बट द मोर चांसेस आर दैट इट इज फ्रॉम बुक ओनली. बट इन द क्वेश्चंस इन विच वी हैव टू फाइंड डिफरेंट एंगल्स, दैट क्वेश्चंस कैन कम फ्रॉम एनीवेयर. सो यू जस्ट प्रैक्टिस फ्रॉम अदर बुक्स ऑल्सो. फाइन, एनी डाउट टू एनीवन? ऑलराइट बेटा, सी यू इन द नेक्स्ट क्लास. टेक केयर.